আলহামদুলিল্লাহ আলহামদুলিল্লাহ ওয়াকাফা ওয়াসালামু আলা ইবাদিহিল্লাযীনা ইসতাফা আশহাদু আল লা ইলাহা ইল্লাল্লাহু ওয়াহদাহু লা শারীকা লাহু ওয়া আশহাদু আন্না মুহাম্মাদান আবদুহু ওয়া রাসূলুহু সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়া আলিহি ওয়া সাল্লাম আল্লাহুম্মা সাল্লি আলা মুহাম্মাদিন ওয়া আলা আলি মুহাম্মাদ كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم. اے ہمارے رب, تو ان میں بھیج دے ایک رسول جو انہی میں سے ہو, جو ان پر تیری آیتیں تلاوت کرے اور ان کو کتاب اور حکمت سکھائے, وَيُزَكِّيهِمْ اور ان کا تزکیہ کرے. اِنَّكَ أَنْتَ الْعَزِيزُ الْحَكِيمُ, بے شک تو بہت غلبے والا اور بہت حکمتوں والا ہے. اللہ تعالیٰ نے بنی اسرائیل کو جس بنیاد پر سیادت اور قیادت سے محروم فرمایا, اور یہ سیادت و قیادت تبدیل کر کے امت مسلمہ کو عطا فرمائی, اس کا تذکرہ گزشتہ رکوعوں کے اندر ہوا. اور ان دو رکوعوں کے اندر, جس میں ایک کا اختتام ہو رہا ہے اور دوسرے کا آغاز ہو رہا ہے, ان دو رکوعوں میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کا ذکر ہے. اور ابراہیم علیہ السلام کے جو مختلف ایونٹس ہیں ان کی زندگی کے, ان کا بھی تذکرہ ہے. مقصد ابراہیم علیہ السلام کی زندگی کے ذکر کا یہاں پہ یہ ہے, اور اس کا سیاق و سباق کے ساتھ تعلق یہ ہے کہ یہودی, عیسائی اور مشرکین مکہ تینوں اپنا ناتا اور اپنی نسبت جوڑتے تھے ابراہیم علیہ السلام کے ساتھ, اور اس ناطے اور اس نسبت کی وجہ سے اپنے آپ کو خاص طور پر یہودی, یعنی بنی اسرائیل پورے کے پورے بالعموم, اور خاص طور پر جو یہودی ہیں بنی اسرائیل کا وہ حصہ جو اپنے آپ کو یہودی کہلاتا ہے, وہ بالخصوص یہ سب کہا کرتے تھے, نحن ابناء اللہ و احباؤہ, ہم نبیوں کی اولاد ہیں, ہم اللہ کے بیٹے ہیں, ہم اللہ کی اولاد ہیں اور اللہ کے پیارے ہیں, ہم لوگ تو بخشے جائیں گے. تو ان کی وہ جو نسبت ہے اس کا تذکرہ اس لیے یہاں پہ کرنا ضروری تھا کہ ابراہیم علیہ السلام وہ ہستی ہیں جن کی طرف تم نسبت کرتے ہو, ان کی زندگی کو سمجھو کہ وہ کیا تھی. اور جب حضرت ابراہیم علیہ السلام کی زندگی کے مختلف پہلو ان پر تم نگاہ ڈالو گے, تو تم اس نتیجے پہ لازماً پہنچ جاؤ گے کہ ابراہیم علیہ السلام کی ملت کے وارث تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہیں. اور جس ہستی کے لیے اور جس کی آمد کے لیے اور جس کی بعثت کے لیے ابراہیم علیہ السلام اور اسماعیل علیہ السلام نے اپنی ان دعاؤں کے اختتام پہ جو دعا کی تھی کہ اللہ ایک نبی مبعوث کرنا, وہ نبی حضرت محمد کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہیں. اور جو تم بنی اسرائیل میں سے کسی نبی کا انتظار کر رہے تھے, تمہارا انتظار کرنا ہی عبث تھا, اس کی کوئی دلیل نہیں تھی.
और अब जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ ले आए हैं तो इन दो रुकुओं के अंदर बतौर ख़ास अल्लाह करीम ने इस बात का एहतमाम फरमाया है कि मुशरिकीन मक्का को भी और यहूदियों और ईसाइयों को भी ये बात समझ में आ जाए कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपके पैरोकार ही असल में मिल्लत इब्राहिम के वारिस हैं और इब्राहिम अलैहिस्सलाम की मिल्लत के साथ राबता उन्हीं लोगों का है जो इस दीन पर यानी दीन इस्लाम पर हैं। यह है असल में मुद्दा और मकसद इन दोनों रुकुओं का। इसमें जहाँ तक इस आखिरी दुआ का ताल्लुक है कि रब्बना वबअथ फीहिम रसूलन मिनहुम यतलू अलैहिम आयातिका वयुअल्लिमहुमुल किताब वल हिकमा वयुज़क्कीहिम, इसमें साथ ही साथ उस नबी की आमद के मकासद भी बयान हो गए कि जो नबी तशरीफ़ लाएंगे यानी हज़रत मोहम्मद करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिसकी बिशारत हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने भी दी, वो आके क्या करेंगे, उनके उनका मिशन क्या होगा, तो उस नबवी मिशन की वजाहत अल्लाह करीम ने इसी दुआ के अंदर ही फरमा दी। गोया ये कहलवाया जा रहा है इब्राहिम अलैहिस्सलाम और इस्माईल अलैहिस्सलाम से, उनकी दुआ वो अज खुद मिन जानबिल्ला है, अल्लाह की तरफ से उनको सिखाई गई कि ये दुआ करो, इसलिए कि अल्लाह करीम ने जब नबूवत के मकासद का जिक्र फरमाया है दो और जगहों पर यही अल्फाज हैं, सूरह आल इमरान के अंदर भी और सूरह जुमा के अंदर भी, और अल्फाज यही हैं, वहाँ पे सिर्फ एक फ़र्क है कि वयुज़क्कीहिम का जो लफ्ज़ है ये पहले आया है, यहाँ बिल्कुल आखिर पे आया, सिर्फ तरतीब का एक फ़र्क है। वहाँ सूरह जुमा में फरमाया हुवा अल्लज़ी बअथ फिल उम्मीयीन रसूलन मिनहुम यतलू अलैहिम आयातिही वयुज़क्कीहिम वयुअल्लिमहुमुल किताब वल हिकमा, और सूरह आल इमरान के अंदर फरमाया लक़द मन्नल्लाहु अलल मोमिनीन इज़ बअथ फीहिम रसूलन मिनहुम यतलू अलैहिम आयातिही वयुज़क्कीहिम, यानी वहाँ भी यही मकासद हैं और यहाँ भी वही मकसद है, लेकिन यहाँ दुआ है, वहाँ बयान है अल्लाह करीम का। तो अल्लाह करीम का बयान के इंसानियत पर एहसान हुआ है नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद, उससे पहले व इन कानू मिन क़ब्ल लफ़ी ज़लालिन मुबीन, सब लोग खुली गुमराही में थे, तो हिदायत के लिए जो नबी भेजा अल्लाह करीम ने, जब बयान ये है कि युअल्लिमुहुमुल किताब वल हिकमा यतलू अलैहिम आयातिही वयुज़क्कीहिम वयुअल्लिमुहुमुल किताब वल हिकमा, कि वो उनके ऊपर अल्लाह की आयतों की तिलावत भी करता है, उनको किताब व हिकमत सिखाता भी है और यह सिखाएगा भी, और साथ फरमाया कि उनका तज़किया भी करेगा। तो जब अल्लाह करीम अपने बयान में ये चारों मकासद बयान फरमा रहे हैं, तो जब इब्राहिम और इस्माईल अलैहिस्सलाम की दुआ में भी ये चारों बातें शामिल हैं, तो इसका साफ मतलब है कि अल्लाह ने उन दोनों से ये कहलवाया कि जो नबी आने वाले हैं उनके मिशन के अंदर ये बात शामिल होगी, ये भी अल्लाह की तरफ से नाजिल शुदा दुआ भी, ज़ाहिरन नबी दुआ कर रहा है, इब्राहिम अलैहिस्सलाम भी नबी हैं, इस्माईल अलैहिस्सलाम भी नबी हैं, और उस नबूवत की दुआ के अंदर जो जिस नबूवत का तकाजा किया जा रहा है उसमें जो मकासद बयान हुए हैं, ये इब्राहिम और इस्माईल अलैहिस्सलाम की ज़ाती ख्वाहिश नहीं है बल्कि ये अल्लाह करीम का हुक्म है। अब इन चारों मकासद को अगर हम इख्तिसार के साथ अलग अलग देख लें, तो तिलावत आयात है, किताब की तालीम है, हिकमत की तालीम है, और चौथा युज़क्की हिम तज़किया करना। तला यतलू का माना होता है पढ़ना, इसका मतलब ये नहीं है कि वो आयतें पढ़ेंगे जिस तरह हम झूम झूम के पढ़ते हैं बस वो सुना देंगे, ऐसा नहीं है। यतलू के साथ आला का सिला आया है और ये बहुत ही अहम है। यतलू लहुम नहीं फरमाया कि उनके लिए तिलावत करेगा, उनको सुना देगा, जैसे हम तिलावतें सुनाते हैं एक दूसरे को, ये नहीं। यतलू अलैहिम उनके ऊपर तिलावत करेगा, उनको पढ़ पढ़ के सुनाएगा, और ये जो आला का सिला है इस तिलावत के उस मकसद को भी बयान फरमाता है कि तिलावत का मकसद सिर्फ आयत सुनाना नहीं होता बल्कि उस तक उसका मकसद पहुंचाना होता है। यतलू अलैहिम उनके ऊपर तिलावत करना, यानी पूरा मकसद के साथ, अपनी पूरी मकसदियत के साथ उनको पहुंचा देना, ये था वो नबूवत का इब्तिदाई और अव्वलीन मकसद कि कुरान जो अल्लाह ताला ने नाजिल किया है वो उन तक पहुंचा दिया जाए। ये मानन नहीं है, मफहूमन नहीं है,
बल्कि ये लफ्ज के साथ भी है। अन्नज़्म वल माना जमीअन, इसमें उसके अल्फाज भी शामिल हैं और इसमें उसके उसका मफहूम भी शामिल है। यतलू अलैहिम, जो जो आला का सिला है ये बताता है कि इसके अंदर जुमला पहलू शामिल है, वगरना सिर्फ अगर तिलावत सुना देना मकसूद होता तो फिर यहाँ पे लहुम आता कि उनके लिए तिलावत करेगा, कुरान पढ़ पढ़ के सुनाएगा, जैसे हम झूम झूम के कुरान पढ़ते हैं और सुन लेते हैं और बस उठ जाते हैं। इसका मकसद वो तिलावत नहीं, इसका मकसद है यतलू अलैहिम, उनको पढ़ के सुनाएगा। और इसमें मैंने अर्ज किया लफ्ज भी शामिल है और इसमें माना भी शामिल। इसमें दो बातें जरा काबिले गौर, एक तो बात यह है कि कुरान के अल्फाज कैसे पढ़ने हैं यह भी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सिखाएंगे। कुरान को क्या सिर्फ तिलावत करनी हो, अल्फाज पढ़ने हो, तो क्या तरीका होना चाहिए, वो भी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सिखाएंगे। वो तरीका होगा, इसका मतलब उसका एक खास तरीका है, उसमें लहजे की बात भी है, उसमें मखारिज की बात भी है, जिसको आप तजवीद कहते हैं, और कुरान को सही तरीन मखारिज के साथ पढ़ना, जिस तरह नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लोगों को पढ़ के सुनाया उसी तरह पढ़ना, ये नबुवत के मकासद में भी था और कुरान के नुजूल के मकासद में भी। इसीलिए ये दुनिया की वाहिद किताब है कुरान पाक कि जिसके अल्फाज की तिलावत करना भी सवाब है। इंजील की, तौरात की, जबूर की, उनकी तिलावत करना सवाब नहीं है, उनके मफहूम समझना, उस पर अमल करना, और यह मकसद कुरान का भी है। असल मकसद तो समझना और अमल करना है, लेकिन कुरान की अजमत इतनी है, इन अल्फाज की अजमत इतनी है कि जो इनके अल्फाज को पढ़े, सिर्फ कुरान के अल्फाज को पढ़े, चाहे माना बिल्कुल ना समझता हो, सिर्फ पढ़े, तो यह भी इबादत है और मुस्तकिल इबादत है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वो फरमान तो आपको याद होगा कि आपने फरमाया कि हर हर्फ पे 10 नेकियां मिलती हैं, और फिर आपने फरमाया हर्फ से मुराद अल्फाज नहीं है, बल्कि हर्फ की वजाहत फरमाई कि अलिफ लाम मीम जब आपने कहा तो अलिफ भी हर्फ है, लाम भी हर्फ है, मीम भी हर्फ है, तो अलिफ लाम मीम कहने से 10 नेकियां नहीं मिलती बल्कि 30 नेकियां मिलती। मुस्तकिल इबादत है, लेकिन पढ़ना कैसे, उस तरह से पढ़ना जैसे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पढ़ा। और एक बात यहां पे मैं ज़िमनन अर्ज कर दूं पढ़ने के हवाले से, फिर इसकी ओरिजिनलिटी के हवाले से भी देखते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पढ़ना सिखाया तो उसका मतलब, उसका दूसरा पहलू क्या है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कुरान जब पढ़ना हो ना तो आवाज को खूबसूरत करके निकाला करो, ज़य्यनु अस्वातकुम बिल कुरान या ज़य्यनुल कुरान बि अस्वातकुम, ये दोनों तरह से अल्फाज आते हैं हदीस में कि कुरान जब पढ़ना हो तो इंतहाई खूबसूरत तरीके से पढ़ो। इसका मतलब यह है कि हम जो कुरान को पढ़ते हैं और पढ़ते वक्त खूबसूरत बनाने की कोशिश नहीं करते, आवाज़ तो अल्लाह ने दी है, अब मैं अपनी आवाज़ के साथ जितना मर्जी तरन्नुम के साथ पढ़ने की कोशिश करूं, मैं जितना मर्जी इसमें गिना लाने की कोशिश करूं, मेरी आवाज़ में गिना अल्लाह ने रखा ही नहीं, तो जाहिर है वो तो नहीं आ सकता। लेकिन कुरान की तिलावत का तकाजा ये है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिस तरह की तिलावत हमें सिखा के गए, यतलू अलैहिम आयाती ही वो जिस तरह से सिखा के गए उसके अंदर उन्होंने शामिल किया कि कुरान जब पढ़ना है तो उसको खूबसूरत तरीन बना के पढ़ना है, अपनी आवाज में जितना ज्यादा तुम खूबसूरत बना सको उतना ज्यादा खूबसूरत बना के पढ़ा करो। बल्कि बुखारी शरीफ की हदीस है, और मैं तो जब पहली दफा यह हदीस पढ़ी थी तो मैं तो दहल गया था कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया लैसा मिन्ना मन लम यतगन्ना बिल कुरान, जो कुरान को खूबसूरत तरीके से तरन्नुम से नहीं पढ़ता वो हम में से है ही नहीं। यानी हम समझते हैं कि कुरान को जैसे भी पढ़ लिया ठीक है, ऐसा नहीं है। कुरान के मखारिज और कुरान के अल्फाज की अदायगी वो तो वैसे बनानी ही है जैसा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लहजे में,
और उसको सारी जिंदगी खूबसूरत से खूबसूरत बनाने की कोशिश करनी है, साथ उसके आवाज को भी खूबसूरत बनाना है। इसलिए ये तसव्वुर करते हुए कि जो काम आप कर रहे हैं ये अल्लाह की बंदगी का हिस्सा है, ये कुरान का हक है और ये मुस्तकिल इबादत है अल्लाह के कलाम को खूबसूरत बना के पढ़ना। लिहाजा आवाज जैसी भी है आप उसको खूबसूरत बना के पढ़ो, उसके अंदर जितनी लय बना सकते हो पढ़ो, उसको खूबसूरत तरीके से पढ़ो, ये इबादत का हिस्सा है। ये तो एक पहलू। दूसरा पहलू ये है इसका, यतलु अलैहिम आयाति का, कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुरान कहां से पढ़ना था, कहां आया था कुरान। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मकासिद में पहला मकसद है कुरान पढ़ के सुनाओ, उनके ऊपर कुरान पढ़ो। कहां से? तौरात तो आई तख्तियों पे लिखी हुई, और यह भी कहा जाता है कि पहले अंबिया के ऊपर जब अल्लाह की तालीमात आती थीं तो वो मफहूम के एतबार से आती थीं, मफहूम नाजिल होता था और नबी को यह इख्तियार होता था कि वो अल्लाह का पैगाम अपने अल्फाज में उम्मत तक पहुंचा दे। लेकिन ये हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत का इम्तियाज है और कुरान का इम्तियाज है कि ये अल्फाज भी अल्लाह करीम ने नाजिल फरमाए। लेकिन सवाल यह है कहां नाजिल फरमाए? अल्लाह ताला ने तो नाजिल फरमाया नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कल्ब अतहर पर, इन्नहु लतनजील मिन रब्बिल आलमीन, ये अल्लाह की तरफ से नाजिल किया गया है। अच्छा, नाजला बिहिर रूहुल अमीन, जिब्रील अमीन लेके आए हैं, अला कल्बिका, ए हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपके कल्ब अतहर पर नाजिल हुआ है। नाजिल दिल पे हुआ है और दिल की बातें तो या अल्लाह जानता है या वो जानता है जिसके ऊपर नाजिल हुआ है। फिर इस कुरान को पढ़ के सुनाया किसने, किसने बताया कि ये कुरान है? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया। जिस लफ्ज को नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमा दिया कि ये कुरान का लफ्ज है, वही कुरान का लफ्ज करार पाया है। यतलू अलैहिम आयातिक, नबी पढ़ के सुनाएगा, नबी बताएगा। तो मैं यहां से एक बात अर्ज किया करता हूं जो अगली जो नबूवत के मकासिद हैं नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के, उनके साथ भी अटैच होती है, कि जब कुरान नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताना है कि ये कुरान है, क्योंकि दिल पे नाजिल होता तो किसी ने नहीं देखा, कभी वही हुई खुफिया इशारे के तौर पर, कभी वही हुई इल्का कर दिया गया, कभी वही हुई फरिश्ता आ गया वही लेके, और वही के तो मुख्तलिफ तरीके हैं, या फिर अल्लाह ताला मिम्बराए हिजाब कर देता है। सूरह शूरा के अंदर अल्लाह ताला ने फरमाया वमा कान लिबशरिन अन युकल्लिमहुल्लाहु कोई इल्ला वहयन औ मिम्बराए हिजाब, अल्लाह किसी बशर से कलाम इस तरह नहीं फरमाता कि दू बदू सामने वो बैठा हो और सामने वो हो अल्लाह ताला उससे कलाम करे, ऐसा नहीं होता, इसलिए कि बशर उसकी ताब नहीं ला सकता, ऐसा नहीं होता। होता क्या है? इल्ला वहयन, तीन तरीके हैं, या तो अल्लाह इल्का कर दे दिल में डाल दे, या फिर औ मिन वराए हिजाब, या फिर पर्दे के पीछे से बात हो जाती है, और तीसरी बात जो है औ युरसिला रसूलन, या फिर वो कोई फरिश्ता भेज देता है और वो आके फयूही बिइज़्न ही, वो आके अल्लाह के हुक्म से अल्लाह के इज़्न से उसके ऊपर वही कर देता है। अब ये तीनों सूरतों में ये मामला अल्लाह का और अल्लाह के नबी का है। हमारे पास कुरान कभी ना आता अगर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जुबान अक़दस से ना निकलता। आपकी जुबान से निकला हुआ है तो ये कुरान है, वगरना ये कुरान ना होता। ये कुरान क्यों है? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जुबान अक़दस से निकलने की वजह से। अब मेरा सवाल ये है, और जो तवज्जो की बात है, कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जुबान अक़दस से निकली हुई बात क्या होती है, उसको हम इस्तिलाह में हदीस कहते हैं। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जुबान अक़दस से क्या निकलता है? हदीस। आप जो फरमा दें वो हदीस कौली होती है, आप जो करके दिखा दें
वो हदीस फ़ेली या अमली होती है, आप खामोश हो जाएं किसी अमल पे तो वो हदीस तकरीरी होती है। तो कुरान किससे साबित हुआ? जब ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ुबान अक़दस से वारिद हुआ है, यतलू अलैहिम आयातिक, वो पढ़ के सुनाएगा तो कुरान कुरान होगा। तो किससे साबित हुआ है? कुरान साबित हुआ है तो हदीस से साबित हुआ। हमें पता नहीं कहां से गलत फहमी हो गई है कि कुरान को मान लेने से और हदीस को ना मानने से भी मुसलमान हुआ जा सकता है। पता नहीं किसने गलत फहमी डाल दी, अल्लाह ताला हम सबको माफ फरमाए। वो हुज्जत जिससे कुरान साबित होता वो हकीकत में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया तो कुरान कुरान बना, वगरना कुरान कुरान ना होता, इसलिए कि नाजिल तो हुआ था कल्बे अतहर पर और मकसद अव्वलीन नबुवत का यह था कि यतलू अलैहिम आयातिका, कि अल्लाह की आयतें पढ़ के सुनानी है तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाई। इसलिए यह बात जहन में रहे कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पढ़ के सुनाया तो कुरान हुआ, आप पढ़ के न सुनाते तो कुरान ना होता, आपने पहुंचा दिया इसलिए यह कुरान है। अब इसकी अगली बात यह है कि आयत, जब हम आयात कहते हैं, आयात आयत की जमा है और आयात का मतलब होता है निशानी। अहले लुगत ने, जिसमें इमाम रागिब इस्फहानी और दीगर जो माहिरीन लुगत शामिल हैं, उन्होंने इसका आयत का मतलब ये लिखा है कि आयत असल में किसी चीज के उस लाजमी खासे को कहते हैं कि जो चीज खुद पोशीदा हो और उसकी उसका लाजमी खासा वो जो निशानी है वो इस कदर उसके अंदर दलील पाई जाए कि इंसान अगर उस जाहिरी खासे का, उस लाजमी खासे का इदराक कर ले तो उस पोशीदा चीज का इदराक हो जाए। गोया हर उस बात को आयत कहते हैं या हर उस चीज को आयत कहते हैं जो किसी चीज पर दलील लाई जा सके, जो किसी चीज की दलील बन सके वो आयत होती है, इसलिए उसको निशानी कहते हैं। तो अल्लाह की आयतें सिर्फ ये आयतें नहीं हैं जो कुरान की आयतें हैं। जब हर वो चीज लुगत के एतबार से आयत या निशानी है जो किसी भी चीज पर दलील लाई जा सकती है, तो अल्लाह का कुरान और इसकी ये आयात, जिनको हम कुरान के फिक्रों को भी आयात कहते हैं, इनमें से भी हर आयत असल में अल्लाह की वहदानियत की दलील है, उन तमाम पोशीदा हकायक की दलील है, उन तमाम हकीकतों की दलील है जो हमें नजर नहीं आती, जो छुपी हुई हकीकतें हैं उसके ऊपर दलील बनती हैं। तो अल्लाह की ये आयात बनती हैं जो अल्फाज की सूरत में हमारे साथ आई, और इसके साथ वो सारी की सारी आयातुल्लाह हैं जो पूरी दुनिया के अंदर फैली हुई हैं, पूरी कायनात के अंदर फैली हुई है। आप आसमान पर गौर व फिक्र करें, आप जमीन पर और जमीन की हर चीज पर। कुरान कहता है वकाइयम मिन आयतिन फिस समावाति वल अर्ध यमुरून अलैहा, जमीन व आसमान में कितनी ही निशानियां हैं जो फैली हुई हैं, यमुरून अलैहा, लोग हर वक्त उनके पास से गुजरते हैं, हर वक्त देखते हैं, निशानियां नजर आती हैं। वहुम अन्हा मुअरिदून, लेकिन लोग तवज्जो नहीं करते उन निशानियों की तरफ। वो आयात जो जमीन आसमान में फैली हुई हैं उन्हीं का बयान असल में कुरान पाक के अंदर है। लिहाजा जब आयत का लफ्ज कहा जाए तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिर्फ ये अल्फाज पढ़ के नहीं सुनाए, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन तमाम कायनात की आयात की तरफ भी निशानदेही फरमाई है। उनको देखो, उनको देख कर भी अल्लाह याद आता है। वश्शम्सु तजरी लिमुस्तकर्रि लहा ज़ालिका तक़दीरुल अज़ीज़िल अलीम والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم لا الشمس ينبغي لها ان تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون افلا ينظرون الى الابل كيف خلقت الله اكبر اونٹ کو ہی دیکھ لیں
अफला यंदुरून इला लिबिल कैफ, ये भी निशानी है, अल्लाह की खालिकियत की निशानी है, अल्लाह की सिफत खल्क समझ में आती है। अफला यंदुरून इला लिबिल कैफ खुलिकत वइला सबाई कैफ रुफियत वइला जिबाल कैफ नुसिबत वइला अर्द कैफ सुतिहत, जमीन कैसे बिछौना बन गई, आसमान छत कैसे बन गए, अल्लाह अकबर, और ये पहाड़ मेखें कैसे बन गई, कैसे गाड़े गए, इन सब को देखोगे तो ये भी निशानियां हैं। तो यतलू अलैहिम आयातिका का माना ये होगा कि सिर्फ कुरान की आयतें नहीं, ये भी पढ़ के उसी ने सुनानी है, और पूरी कायनात में जो भरी हुई निशानियां हैं अल्लाह की वाहदानियत की, वो भी नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बतानी है। ये भी नबूवत के अव्वलीन मकासिद में से एक मकसद है। लिहाजा जो शाह वलीउल्लाह अलैहि रहमा ने कुरानी उलूम की 5 किस्में की हैं, और बहुत सारे मुफस्सरीन ने कुरानी उलूम की किस्में की हैं, उसमें एक किस्म ये है जिसको आलाउल्लाह कहते हैं, अल्लाह की नेमतें, अल्लाह की निशानियां, और वो असल में आलाउल्लाह, सारी की सारी आलाउल्लाह आयातुल्लाह है। उसमें एक किस्म है अय्यामुल्लाह, तारीख इंसानी के वाकयात, वो तारीख इंसानी के वाकयात अय्यामुल्लाह भी असल में आयातुल्लाह है। ये सारी की सारी अल्लाह की निशानियां हैं, और ये कहां से पता चली, नबूवत नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसका मकसद अव्वलीन यतलू अलैहिम आयातिका, ए अल्लाह एक ऐसा नबी भेजना जो तेरी आयतें उनके ऊपर पढ़ पढ़ के सुनाए और पहुंचा दे हर चीज, और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहुंचा दिया। और खुतबा हज्जतुल वदा के ऊपर आपने पूछ लिया था कि बताओ मैंने पहुंचा दिया है, हल बल्लग तो कौन, यतलू अलैहिम है, मैंने अर्ज किया कि ये सिर्फ झूम झूम के सुनाना नहीं है, पहुंचाना है, जिम्मेदारी है, पहुंचा दिया, हल बल्लग तो कौन, पहुंचा दिया। सब ने कहा, सारे सहाबा किराम ने मुस्लिम शरीफ की रिवायत के मुताबिक सब ने कहा पद बल्लगता व दईता व नसाहता, ए अल्लाह के रसूल आपने पहुंचा भी दिया, आपने खैरखाई का हक अदा कर दिया, यानी सारा जो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिम्मेदारी लगी थी पहुंचा देना, वो असल में यतलू अलैहिम आयातिका था। दूसरा मकसद युअल्लिमुहुमुल किताब वल हिक्मा, किताब पढ़ के सुना दी, अल्फाज की अदायगी कैसे करनी है बता दी, गिना के साथ पढ़ना है बता दिया, तिलावत अज खुद एक इबादत है बता दिया, पढ़ोगे सवाब मिलेगा बता दिया। अब वो तालीम क्या है जो दूसरा बड़ा मकसद है नबूवत का, हम तो तालीम यही बताते हैं ना कि उस्ताद क्लास में आ जाए, आके पढ़ के सुना दे, नोट्स लिखवा दे, और कम्युनिकेशन को हम तालीम कहते हैं कि जो चीज़ किसी को दे दी वो तालीम है। ये तालीम नहीं है, वो तो इंफॉर्मेशन है, वो इंफॉर्मेशन आप कहीं से भी ले सकते हैं। तालीम अरबी जुबान का लफ्ज है अल्लामा युअल्लिमु तालीम, युअल्लिमुहुमुल किताब, और उसका मतलब पढ़ाना नहीं होता, पढ़ाना तो यतलू था, युअल्लिमुहुमुल किताब का मतलब है सिखाना। अल्लाह अकबर, अब इस कुरान के अंदर जो कुछ है, किताब अल किताब अल्लाह का कुरान, इसमें जो कुछ है उसको क्या करना है, उसका मफहूम कैसे समझना है, उसको जिंदगियों में कैसे दाखिल करना है, उस पर ईमान कैसे लाना है, उसका मफहूम समझ के दूसरों को कैसे पहुंचाना है, खुद उसके ऊपर अमल कैसे करना है, पूरी दुनिया में उसको कैसे लेके उरूज हासिल करना है, और फिर क़यामत तक इस किताब की मुसाहबत इख्तियार करके जन्नत को कैसे हासिल करना है, ये सारा कुछ तालीम किताब के अंदर शामिल। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक एक चीज़ सिखाते रहे, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सारी हयात तैयबा असल में तालीम किताब व हिकमत है, सिखाते रहे, एक एक चीज सिखा दी। अब ये किताब को सीखना और है, पढ़ना और है। हम पढ़ते हैं
क्या सीखते भी हैं, और सीखने के अंदर याद रखें, जब आप सीखने की बात करते हो तो इसका माना, जब हम उर्दू में तालीम करते हैं, जिसको हमारे यहाँ मफहूम पढ़ाना होता है, उसके अंदर तरबियत का मफहूम शामिल है, तरबियत का भी। सिखाना है ना तो ट्रेनिंग करें, अमली तरबियत दें। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा किराम को कुरान के मफाहीम ही नहीं सिखाए, अमली तौर पर उसको करना कैसे है वो सिखाया है, कुरान पर अमल कैसे करना है वो सिखाया। लिहाजा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सारी हयात तैयबा वो नोट्स हैं, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सारी हयात तैयबा उस तरबियत का हिस्सा है। अब किसी शख्स ने कुरान समझना हो तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात तैयबा को देखना पड़े। कोई अगर समझे कि मैं लुगत से समझ लूंगा, मुझे चूंकि अरबी जुबान आती है तो मैं कुरान समझ लूंगा, तो जहन में रखिए अबू जहल को अरबी जुबान बहुत आती थी, सिर्फ अरबी जुबान आने से कुरान समझ में नहीं आता। जिसने कुरान सिखाया है उसकी जिंदगी को आप अलग कर देंगे, कुरान कुरान ही नहीं रहता। लिहाजा इस मफहूम को छोड़िए, जो किताब और हिकमत दो चीजें हैं ना, किताब भी सिखानी हिकमत भी सिखानी। हिकमत का मतलब होता है दानाई, दानिश। तो वो हिकमत कि अल्लाह का कुरान हमसे तकाजा क्या करता है, इस हिकमत का भी पता नहीं चल सकता जब तक नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात तैयबा को ना देखा जाए। कुरान का हमसे तकाजा क्या है, और इसके अंदर मफाहीम के साथ साथ उसकी अमली तरबियत के साथ साथ पूरे मुआशरे के अंदर उसका अमली इतलात भी शामिल है। हम आजकल फंसे हुए हैं ना, हमें अल्लाह का कुरान समझ में नहीं आता। हमें यूं समझ आता है नऊज़ बिल्लाह मिन ज़ालिक कि शायद कुरान ऑब्सलीट हो गया है, पुराना हो गया है, मसाइल नए, दौर नया, 21वीं सदी। तो जिस दौर में भी आप हों, कुरान चूंकि क़यामत तक के लिए रहनुमाई है, इसकी आयात, इनकी एप्लीकेबिलिटी क्या है, इसका इतलाक क्या है, वो है असल में हिकमत जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिखाई। आप अल्फाज इस्तेमाल करते हैं प्रैक्टिकल विजडम, प्रैक्टिकल विजडम जो किताबों में नहीं मिलती वो असातिज़ा से मिलती। और उस्ताद कौन है सिखाने वाले, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस्ताद है। और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक क्लास पढ़ाई, एक बैच फारिग किया, आगे जिक्र आएगा उसका भी कि तुम इब्राहिम अलैहिस्सलाम के साथ निस्बत की बात करते हो और तुमने समझना हो कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम की मिल्लत, उनका दीन, उनका अकीदा, उनका अमल क्या था, तो तुम्हें किसको देखना है, उस क्लास को देखना है जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पढ़ा के सिखा के फारिग की है, उसको देखना। इससे पता चलेगा अल्लाह अकबर कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत का मकसद क्या था। तो युअल्लिमुहुल किताब वल हिकमा, इसका एक माना तो प्रैक्टिकल विजडम है, लेकिन तकरीबन तमाम मुफस्सरीन यानी मुतरजमीन तर्जमा जो मर्जी करे हिकमत का, मसलन एक मुफस्सर ने, एक मुतरजम ने इसका तर्जमा किया कि हिकमत का मतलब होता है अंदर की बात, तह की बात, गहराई की बात। तो भाई किसी चीज की गहराई में क्या है ये भी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बताएंगे। युअल्लिमुहुमुल किताब वल हिकमा, आप सिखा गए। लिहाजा इन सारे तर्जमों से एक बात समझ में आती है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात तैयबा, आपकी जिंदगी, आपके फरामीन, आपके आमाल और आपकी बरकरार रखी जाने वाली चीजें, जिसको आप कौली हदीस, फेली हदीस और तकरीरी हदीस कहते हैं, हिकमत से मुराद सिवाय उसके और कुछ नहीं। लिहाजा उस हिकमत से जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सिखा के गए, अगर आप हट के कुरान समझने की कोशिश करेंगे तो फिर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में नहीं हुआ कि जब ये नाजिल हुआ कि हत्ता यतबय्यन लकुमुल खैतुल अबयद मिनल खैतिल अस्वद मिनल फज्र,
कि जब तक सफ़ेद धागा और स्याह धागा वो एक दूसरे से मुमताज़ ना हो जाएं, उस वक्त तक तुम खाते पीते रहो रोज़ा रखने के लिए। तो सहाबा किराम ने तो धागे रख लिए थे अपने पास, एक स्याह धागा रख लिया, एक सफ़ेद धागा रख लिया, और वो देखते रहते थे उनको अंधेरे में कि जब समझ आ जाएगी, पता चलना शुरू हो जाएगा फ़र्क का। तो जब फ़र्क पता चल जाएगा स्याह और सफ़ेद का अंधेरे में, तो उस वक्त हम खाना पीना बंद कर देंगे। तो ये किसने बताया कि इससे मुराद ये धागा नहीं है? आज तक कोई ना बताता अगर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ना बताते। तो बात इसमें यह है समझने की कि किताब और हिकमत, अल किताब वाज़े है, हिकमत के मानी और मफाहीम बहुत सारे हो सकते हैं, लेकिन जितने भी मानी और मफाहीम आप ले लें सिवाय नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कौली फेली और तकरीरी अहादीस के, किसी और चीज़ को आप हिकमत करार नहीं दे सकते। क्यों? इसलिए कि ये वो हिकमत नहीं है जो किसी शख्स के अंदर से फूटे, ये वो हिकमत नहीं है जो किसी दौर में मुआशरा बताए, ये वो हिकमत है युअल्लिमुहुमुल किताब वल हिकमा, जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिखाई है, ये वो हिकमत है। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो हिकमत सिखाई है वो महफूज हो गई, लिहाजा अल्लाह का कुरान उससे जुदा करके नहीं पढ़ा जा सकता। وَأَنزَلْنَا إِلَيْكَ الذِّكْرَ لِتُبَيِّنَ لِلنَّاسِ مَا نُزِّلَ إِلَيْهِ, कि हमने नाजिल किया है जिक्र है हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपके ऊपर नाजिल किया है। वही बात जो मैं पहले अर्ज कर रहा था, नाजिल तो हुआ नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कल्बे अतहर पर, तो कौन बताएगा कि किस चीज का क्या मतलब है? لِتُبَيِّنَ لِلنَّاسِ مَا نُزِّلَ إِلَيْهِ, ए हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप ही बताएंगे कि उनकी तरफ क्या नाजिल हुआ। लिहाजा आज जिस शख्स की समझ में बात आए, कोई शख्स बैठे बिठाए उठता है वो कहता है फलाम लफ्ज़ का फलाम माना है, फलाम आयत का फलाम मफहूम है, और फिर वो एक नया मफहूम बना के लोगों के सामने पेश कर देता है, याद रखिए उसका अल्लाह के दीन के साथ कोई ताल्लुक नहीं। चाहे वो मेरे दिल में ख्याल उठे, चाहे किसी के दिल में ख्याल उठे, इसलिए कि कुरान है ही वो जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सिखा के गए, और वो किसको सिखा के गए? सहाबा किराम को सिखा के गए। लिहाजा आज अगर हम फहमे सहाबा के हट के कोई चीज उनसे हट के समझने की कोशिश करेंगे, कोई नया मफहूम लुगत की बुनियाद पर, अपनी फिक्र की बुनियाद पर, अपने फलसफे की बुनियाद पर उसमें शामिल करने की कोशिश करेंगे, तो वह अल्लाह का दीन नहीं होगा। युअल्लिमुहुल किताब वल हिकमा, नबूवत के ये दो मकासद यही बताते हैं। वयुज़क्कीहिम, ये चौथा और आखिरी मकसद है, इसके दो मफहूम हैं। एक मफहूम तो ये है, यानी अगर लुगत के एतबार से देखें तो ज़क्का युज़क्की या ज़का यज़कू, इसका माना एक तो होता है पाक करना, और दूसरा माना होता है बढ़ोतरी देना, नश्वो नुमा देना। अब दोनों बातें इसमें शामिल हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मकसद है आपकी नबूवत का, युज़क्की हिम, आपने पाकीजगी भी देनी है, पाक करना है, और इसमें जाहिरी और बातनी दोनों पाकीजगियां शामिल, क्योंकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अपना जब आपको हुक्म हो रहा था मिशन का, या अय्युहल मुद्दस्सिर कुम फांदिर व रब्बक फकब्बिर व थियाबक फतहिर व रुज्ज फहजुर, वहां कह दिया था कपड़े भी पाक कर लो अपने, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हुक्म था। तो इसका मतलब है जाहिरी सफाई से काम शुरू होता है और बातनी सफाई भी, हर तरह की नजासत दूर करना युज़क्की हिम के मफहूम में शामिल है। लिहाजा जिस चीज को नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खबीस करार दे दिया, नजस करार दे दिया, वो खबीस है और वो क़यामत तक के लिए खबीस है, क्योंकि तहारत और सफाई और पाकीजगी का जाहिरी मेयार भी वो होगा जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया, बातनी मेयार के तज़किया नफ्स के नाम पर, सुन लीजिए युज़क्कीहिम, हम बातिन पाक करने के लिए, बातनी सफाई के लिए, तज़किया नफ्स के लिए हमने अपने अपने निजाम घड़े हुए हैं। सुन लीजिए, कोई चीज तज़किया नहीं करती सिवाय उस तरीके के जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीका।
अगर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीका तज़किया नहीं करता ना, तो मेरा आपका बनाया हुआ तरीका वो आलूदगियां तो पैदा कर सकता है, तज़किया नहीं कर सकता। लिहाजा तज़किये का वो तरीका होगा, तज़किया नफ्स का ये कैसे हो सकता है। वो कहते हैं कि एक इल्म तो वो था जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमें दे गए, वो है इल्म शरीयत, और एक वो इल्म है जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बज़ाहिर नहीं बता के गए, अंदर खाते बता गए, और उस वो है तज़किये का निजाम। कितना बड़ा इत्तेहाम है नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस पर। इसका मतलब पता क्या होगा अगर आप ये समझें कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो तज़किये का निजाम हमें नहीं बता के गए, वो चंद लोगों को बता के गए हैं, तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तो नऊज़ बिल्लाह मिन ज़ालिक, सुम्मा नऊज़ बिल्लाह मिन ज़ालिक, इसका मतलब ये होगा कि वो तो नबूवत के बुनियादी मकासद ही पूरे करके नहीं गए, नऊज़ बिल्लाह मिन ज़ालिक। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये मुमकिन नहीं है कि वो तज़किये का पूरा निज़ाम वो दे के अगर नहीं गए तो नबूवत के मकासद ही पूरे नहीं हुए। लिहाजा बातनी सिफाई का कोई निज़ाम हो या ज़ाहिरी सिफाई का निज़ाम हो, वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके से हट के कोई नहीं है। जो बात नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताई नहीं, सहाबा को सिखाई नहीं, सहाबा किराम ने आगे पहुंचाई नहीं, वो अल्लाह के दीन की बात हो ये मुमकिन नहीं है। अल्लाह का दीन सिर्फ वो है, वो तिलावत आयत की बात हो, वो किताब सीखने की बात हो, वो हिकमत सीखने की बात हो, और वो तज़किये की बात हो, वो सारे का सारा दीन वो है जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सिखा गए मुकम्मल। ऐसे नहीं सर्टिफिकेट मिला अल्लाह की तरफ से, अल्योम अकमलतु लकुम दीनकुम व अतममतु अलैकुम निअमती व रदीतु लकुम अलइस्लाम दीना, जिस दीन को तुम इस्लाम कहते हो वो तो मुकम्मल हो गया था नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वक्त। अब अगर कोई चीज एडिशन होगी या डिलीशन होगी, उसका ताल्लुक नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ नहीं है। अथॉरिटी तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। दीन सिर्फ वो होगा जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सिखाएंगे। अल्लाह अकबर। देखें हदीसे जिब्रील आप सबने सुनी होगी, जिसमें जिब्रील अलैहिस्सलाम इंसानी शक्ल में आए थे, और इंसानी शक्ल में आए आके नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने से जिब्रील अलैहिस्सलाम ने आके सवालात किए। हदीस बड़ी दिलचस्प हदीस है कि सहाबाए किराम कहते हैं कि हम बैठे थे कि एक शख्स आया, इंतहाई स्याह बाल, इंतहाई सफ़ेद कपड़े, और उसके ऊपर कोई सफ़र का असर नहीं था। तो हम हैरान हुए कि अगर ये अजनबी है तो इसके ऊपर सफ़र के आसार होने चाहिए, और अगर ये अजनबी नहीं है, ये यहाँ का है, उसके हालत से लगता था करीब से आया है, लेकिन ला यारिफ़ु मिन्ना अहदुन, हम में से कोई भी उसको जानता नहीं था। तो अजीब, हम हैरान हुए। खैर, उसने आके नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सवालात किए, इस्लाम क्या है, छोटे छोटे सवालात, इस्लाम क्या है, एहसान क्या है, और ईमान क्या है, क़यामत की निशानियाँ क्या हैं, ये सवालात किए। और जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके जवाब देते थे तो आगे से कहता था सदकता, आपने सही कहा। कहते हैं हम हैरान होते थे कि अगर इसको मालूम है पहले से तो ये सवाल क्यों करता है, और अगर इसको मालूम नहीं था तो फिर ये तस्दीक कैसे करता, फिर ये क्यों कहता है कि आपने सही कहा। चला गया। हज़रत उमर फारूक रज़ी अल्लाह तआला जो रावी है इस हदीस के, वो फरमाते हैं मैं बैठा रहा, फलबिस्तु मलिया, मैं कुछ देर बैठा रहा, तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा कि उमर जानते हो ये कौन था, अतदरी मन इस्साइल, ये आने वाला कौन था जानते हो। उमर फारूक रज़ी अल्लाह तआला ने फरमाया नहीं, हम तो नहीं जानते। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं अताकुम लियुअल्लिमकुम दीनकुम, ये जिब्रील थे और तुम्हें तुम्हारा दीन सिखाने आए थे। अब जरा समझिए बात को कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जिब्रील आए हैं, और जिब्रील आते नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तारुफ करवा देते कि ये जिब्रील है,
ये तुम्हें तुम्हारा दीन सिखाने के लिए आए हैं। जिब्रील अलैहिस्सलाम बता देते ये इस्लाम है, ये ईमान है, ये एहसान है, ये क़यामत की निशानियाँ हैं, जो बता देते तो दीन ही होता ना। यानी ये तरीका हो सकता था कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिब्रील अलैहिस्सलाम का तारुफ करवाते, वो आके जो कहना था कह जाते, वो दीन सिखाने आए थे ना। लेकिन उन्होंने खुद नहीं कहा, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहलवाया, इसलिए कि जिब्रील खुद कहते तो वो दीन ना होता। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जुबान अकदस से निकला तो दीन बना। इसलिए पूछा अखबिरनी अलल इस्लाम, अखबिरनी अलल एहसान, अखबिरनी अलल ईमान, आप बताइए, इसलिए कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जुबान अकदस से निकलेगा तो दीन बनेगा। जिब्रील भी कहे तो दीन नहीं बनता जब तक मदीने वाले की मोहर ना हो। हमने मजाक बनाया दीन को, हम तज़किये के नाम पर, बातनी कैफियात के नाम पर, जाहिरी बातनी तज़किये के नाम पर हम समझते हैं हम जो मर्जी घड़ लें वो दीन होगा। दीन सिर्फ वो होगा जिस पर मदीने वाले की मोहर हो, और कोई चीज दीन नहीं हो, चाहे वो बातनी सिफाई हो, चाहे जाहिरी तज़किया हो। तज़किया नफ्स के जितने मर्जी मराहिल हों वो वही हैं जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बता गए हैं, इसलिए कि ये तो मकासदे नबूवत में शामिल है। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो सिखा के गए हैं वो दीन है, वो तज़किया है, वो किताब का इल्म है, वो किताब की तरबियत है, वो हिकमत है, वो तिलावत आयात है। ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद का मकसद तब पूरा होता है, और ये मकासद नबूवत भी उस दिन बताए जा रहे हैं जब इब्राहीम अलैहिस्सलाम और इस्माईल अलैहिस्सलाम दुआ कर रहे हैं कि अल्लाह जो नबी आएगा वो ये चार काम करेगा। तो इसका मतलब ये है कि अल्लाह के जो अजली फैसले हैं नबियों को भेजने के, और अल्लाह के जो अजली फैसले हैं खत्म नबूवत के, उन फैसलों के अंदर ये दीन का पूरा मफहूम भी शामिल है। इन्नक अंतल अजीजुल हकीम, ए अल्लाह तू अजीज भी है तू हकीम भी है। हां मैं दूसरा मतलब भूल गया, युज़क्कीहिम का दूसरा मतलब है नशवो नुमा देना, जाहिरी और बातनी सफाई, और उसके बाद बढ़ोतरी। यूं समझ लीजिए कि एक बागबान है जिसने बीज भी काश्त करना है, जिसने ज़मीन की सफाई भी करनी है, जिसने जड़ी बूटियां भी काटनी है, जिसने उसको पानी भी देना है, फिर उसको बड़ा होने के लिए भी छोड़ना है, और फिर जब उसको उसका जब तक फल ना आ जाए उस वक्त तक उसको नश्वो नुमा देना है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मकासिद में ये भी शामिल था। वो सहाबा किराम की पूरी जमात नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तैयार करके गए, इसलिए कि जो तज़किया करता है ना वो कोई अमल नहीं बताता, वो कोई चिल्ले काटने का तरीका नहीं बताता, वो उम्मत को उम्मत बनाने की कोशिश करता है, वो लोगों को उठाने की कोशिश करता है, वो उसको नशवो नुमा देता है, उसको बढ़ोतरी देता है। तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस कौम को जिसको कुरान कौम लुद्दा कहता है, एक झगड़ालू और अड़ियल कौम थी, ये चोर भी थे, ये डाकू भी थे, ये बद अखलाक भी थे, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने महज 23 वर्ष के अंदर उनको ऐसी कौम बना दिया, ऐसी मिल्लत बना दिया कि वो पूरी दुनिया के लिए मशाले राह बन गए। अल्लाह ने कुरान में उनके ईमान को मेयार करार दिया है, अल्लाह ने उनके अमल को मेयार करार दिया है, अल्लाह ने उनके रास्ते को हिदायत का रास्ता करार दिया है। तो नबूवत के मकासिद में ये बात भी शामिल है कि जिसका आप तज़किया करने जा रहे हैं, जिसकी आप जाहिरी और बातनी सफाई करने जा रहे हैं, उसको वहाँ छोड़ नहीं देना, बल्कि उसको इतमाम और तकमील के दर्जे तक पहुँचाने के लिए नश्वो नुमा और बढ़ोतरी का काम भी करना, वो तरबियत, वो पालना जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा किराम की तरबियत की, वही तरीका आज तरबियत का होगा। आपने अगर किसी की तरबियत करनी है, आपने अगर किसी को अदना सतह से उठाकर आला तरीन सतह पर लेके जाना है, तो तरीका नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वाला होगा।
दुआ का आखिरी हिस्सा इन्ना का अंतल अजीज़ुल हकीम, दो सिफात अल्लाह की जिक्र हुई हैं और अल्लाह की जितनी सिफात हैं वो जहां जिस आयत के साथ आती हैं उसका उसके साथ खास ताल्लुक होता। इन्ना का अंतल अजीज़ुल हकीम, दो सिफात, एक तो अल अजीज, इसका मतलब है गलबे वाला, ऐसा गलबा, ऐसी कुदरत जिसके सामने कोई रुकावट, कोई चीज रुकावट ना बन सके, उसको, उस गलबे को अजीज कहते हैं, उस गलबे वाली हस्ती को अजीज कहते हैं। तो अल्लाह की जात अल अजीज है, वो गलबे वाली है। क्या मतलब? मतलब ये कि उसकी ताकत इतनी है कि ये सारे काम अगर वो खुद करना चाहे तो वो कुन कह के कर सकता है। वो कुरान पाक की तिलावत, कुरान की आयात पहुंचाना, किताब सिखाना और हिकमत सिखाना, तज़किया करना, अल्लाह ताला कुन फरमाए और सब कुछ हो जाए, बल्कि उसको कुन कहने की भी जरूरत नहीं पड़ती। ये हमें समझाने के लिए है कि आसान तरीन कलमा किसी चीज को करने का वो कुन हो सकता, हमारे समझने के लिए, वरना अल्लाह को इसकी भी जरूरत नहीं पड़ती। तो वो कर सकता है, इतनी वो अल अजीज जात है, लेकिन वो अल अजीज के साथ अल हकीम भी है। वो जानता है कि मैंने कौन सा काम कैसे करना, उसके अंदर क्या क्या हिकमतें पोशीदा है वो अल्लाह जानता है, हम नहीं जानते। तो अल्लाह ताला गलबा और कुदरत होने के बावजूद उसने अंबिया को मबूस किया, गलबा और कुदरत होने के बावजूद नबियों को ये मकासद दे के भेजा, गलबा और कुदरत होने के बावजूद आसमान से चाहता तो एक कुरान उतरता और यूं लिखा हुआ कुरान हमारे सामने आ जाता, ये हो सकता था? नहीं किया। अभी तो कुरान नाजिल नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कल्बे अतहर पे किया था, तो भी हमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरामीन पर बड़े एतराजात हैं। अगर कुरान नाजिल ही डायरेक्ट हमारी तरफ हो जाता तो फिर हम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को क्या समझते? अब तो मदार ही सारा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात पर है, फिर भी लोग बड़े धड़ल्ले से कह देते हैं कि हम जी कुरान को मानते हैं, हम हदीस को नहीं मानते। अबे अल्लाह के बंदो, कुरान कुरान ना होता अगर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ना बताते कि ये कुरान है। दीन वो होगा जिसका तारुफ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम करवाएंगे। आपके साथ कोई चीज मुंसलिक नहीं होगी तो वो दीन नहीं होगा, ये है हिकमत। इन्नका अंतल अज़ीज़ुल हकीम, अल्लाह तू गलबा तो रखता है, साथ तेरी हिकमतें हैं, तो अल्लाह के साथ जुड़ने के लिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भेजा। ये मकासद नबूवत के अंदर ये सारी बातें शामिल। अल्लाह ताला हम सबको समझ और अमल की तौफीक अता फरमाए। वमन यरगबु अन मिल्लत इब्राहीम इल्ला मन सफिह नफ्सह। इब्राहीम अलैहिस्सलाम की मिल्लत की बात हो रही है ना, कनेक्शन और सियाक व सबाक, वो जहन से महव नहीं होना चाहिए। सियाक व सबाक ये है कि यहूदियों, तुम भी कहते हो कि हम इब्राहिम के साथ, अलैहिस्सलाम के साथ निस्बत रखते हैं। ईसाइयों, तुम भी कहते हो। मुशरिकीन मक्का, तुम भी यही कहते हो और दावा करते हो कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम की के साथ जो निस्बत हमारी है वो किसी और की नहीं। तो अल्लाह ताला फरमाता है, बात तो ठीक है, कोई अहमक ही हो सकता है जो नबी, जो हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की मिल्लत से, उनके दीन से, उनके अकीदे से गुरेज करे। और ये अहमक कौन है? ये अहमक अल्लाह ने नहीं बनाया, ये हिमाकत अल्लाह की तरफ से नहीं आई। मैंने गुज़श्ता दर्स में अर्ज किया था कि इल्ला मन साफिहा नफ्सा का मतलब है जिसने अपने आप को अहमक बना लिया है। साफिहा नफ्सा, अपने आप को अहमक बना लिया, इसलिए कि अल्लाह ने तो अहमक नहीं बनाया, अल्लाह ताला ने तो आपको कल्बे सलीम देके भेजा, उस फितरत पर भेजा है कि उस फितरत को अगर आप कायम रख लें, उसको आलूदगियों से बचा लें, वो स्टैंडर्ड अल्लाह ताला ने देके भेजा है। हर शख्स का नफ्स, हर शख्स का दिल, हर शख्स की फितरत वो अल्लाह ने साफ और शफाफ बना के भेजी है। और वो जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मा मिन मौलूदिन इल्ला यूलदु अलल फितरा, एक भी बच्चा इस दुनिया में ऐसा नहीं आता जो फितरत पे पैदा ना किया गया हो। और फितरत क्या है?
قرآن کہتا ہے فطرت اللہ اللتی فطر الناس علیہا, دین فطرت, دین اسلام جس پر اللہ نے انسانوں کو پیدا کیا ہے وہ فطرت ہے, ہر انسان اس فطرت میں پیدا ہوتا ہے. خود گڑبڑ کرتا ہے انسان یا اس کے والدین کرتے ہیں, فَأَبَوَاهُ يُهَوِّدَانِهِ أَوْ يُنَصِّرَانِهِ أَوْ يُمَجِّسَانِهِ, والدین اس کے یہودی عیسائی اور مجوسی بنا دیتے ہیں, ہمارا براٹ اپ خراب کرتا ہے, ہمارا ماحول خراب کرتا ہے. اور اللہ نے ہم سے تقاضا پتا کیا کیا ہے, تقاضا یہ ہے کہ دل خراب ہونے سے بچا لو, اپنا نفس آلودگیوں سے بچا لو, جیسا میں نے دیا ہے ویسا لے کے آ جاؤ. اللہ اکبر, یوم لا ينفع مال ولا بنون, سورہ قصص ہے غالباً, یوم لا ينفع مال ولا بنون, اس دن نہ مال کام آئے گا نہ بیٹے کام آئے. دنیا میں یہی کام کیا ہے نا, یا مال کمایا یا اولادیں پیدا کی ہیں, دو ہی کام کیے. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے یہ دونوں کام نہیں گئے, کیا کام آئے گا؟ الا من اتى الله بقلب سلیم, جیسا دل میں نے دیا تھا نا ویسا دل واپس لے کے آ جاؤ صحیح سالم, تمہیں کامیابی مل جائے. لیکن ہم کیا کرتے ہیں؟ الا من صافیہ نفسا, ہم اپنے نفس کو خود خراب کرتے ہیں, ہم احمق بنتے ہیں, اللہ نے نہیں بنایا. اللہ نے ہمیں صحیح سالم دل دے کے بھیجا ہے, صحیح سالم شخصیت دے کے بھیجا ہے, عقل سلیم دی ہے, سب کچھ اللہ تعالیٰ نے صحیح سالم دیا ہے. جو آدمی اپنے آپ کو خود احمق بنا لے, اور میں نے عرض کیا تھا صفحہ صفیہن, ایک تو اس کا مطلب بے وقوف اور احمق ہونا ہے, اور ایک مطلب غافل ہونا بھی. جو اپنے نفس سے غافل ہو جائے, اپنی حیثیت سمجھے ہی نہ, اپنی اوقات ہی نہ سمجھے. اور اس دنیا میں اللہ نے ہر نفس کو جتنا ذمہ دار بنا کے بھیجا ہے وہ اس کا احساس ہی نہ کرے, وہ بھی الا من صفیہ نفسہ میں شامل. اقبال نے کہا تھا اپنی اصلیت سے ہو آگاہ کہ تو قطرہ ہے لیکن مثل بحر میں پایا بھی ہے. تیری اپنی حیثیت کوئی نہیں, تو چھوٹا سا ہے, لیکن پوری دنیا کی ذمہ داری تیرے اوپر ڈالی گئی ہے. پوری دنیا کے ساتھ اس اجتماعیت کے ساتھ تم نے جڑنا ہے, اپنے وجود کا احساس کرتے ہوئے, اپنے وجود کا شعور رکھتے ہوئے تم نے پوری دنیا کے ساتھ جڑنا ہے. یہ اگر کوئی شخص یہ شعور اور یہ احساس اور یہ احساس ذمہ داری نہیں رکھتا تو وہ الا من صافیہ نفسہ میں شامل ہے, کہ اس نے اپنے آپ کو احمق بنا لیا, اس نے اپنے آپ کو غافل کر لیا, اپنے نفس سے غافل ہو گیا. اور جو غافل ہو گیا اسی کو نہیں سمجھ آتی کہ ابراہیم علیہ السلام کیا تھے, اور جو اس حماقت میں نہیں پڑا اس کو خوب سمجھ آتی ہے کہ ابراہیم علیہ السلام کی ملت کیا تھی. اور وہ ابراہیم علیہ السلام کے ساتھ شخصی نسبت اور نسلی نسبت پر خوش نہیں ہوتا, اسی پہ مطمئن نہیں ہوتا, بلکہ ابراہیم علیہ السلام کی ملت پر چلتا ہے. ملت پر, ملت کا مطلب ہوتا ہے دین, اس دین پر چلتا ہے جو ابراہیم علیہ السلام کا دین ہے. لہذا فرمایا اس سے بے رغبتی کوئی نہیں کرتا. راغب یرغب, اس کا لفظی معنی ہوتا ہے کشادہ کرنا, کسی چیز کو کھلا کرنا, وسعت دینا. اسی سے راغب الیہ, کہ جو شخص کسی کی طرف کھلتا چلا جائے, وسعت ہوتی چلی جائے, یعنی جس کی کسی کی طرف رغبت ہو تو وہ راغبہ الہ ہوتا ہے. اور راغبہ کے ساتھ اگر ان آ جائے تو اس کا مطلب ہوتا ہے اس سے بے رغبتی کرنا, اس سے منہ پھیر لینا, اس سے اعراض کر لینا. وَمَن يَرْغَبُ عَن مِلَّةِ إِبْرَاهِيمَ إِلَّا مَن صَفِيَ نَفْسَهُ, ابراہیم علیہ السلام کی ملت کو وہ چھوڑتا ہے جو احمق ہو گیا, جو غافل ہو گیا, جس نے اپنے آپ کو غافل بنا لیا. وگرنہ ابراہیم علیہ السلام کے ساتھ چاہے نسلی نسبت ہو, دین کی نسبت نہیں ہوگی تو وہ نسبت ہی نہیں ہوگی. اور فرمایا کہ ابراہیم علیہ السلام کے ساتھ نسبت کو اور ان کی ملت کو اتنا اہمیت کیوں دی گئی ہے؟ وَلَقَدِ اصْطَفَيْنَاهُ فِي الدُّنْيَا, کہ اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم نے ابراہیم علیہ السلام کو دنیا میں بھی چن لیا تھا, اور وَإِنَّهُ فِي الْآخِرَةِ لَمِنَ الصَّالِحِينَ, آخرت میں بھی وہ صالح لوگوں کے ساتھ ہوگا. اللہ اکبر, یعنی ابراہیم علیہ السلام کی دنیاوی اور اخروی برتری اللہ تعالیٰ نے بتا دی, چونکہ وہ صالح لوگوں میں سے ہوں گے, دنیاوی اعتبار سے بھی اللہ نے ان کو مصطفیٰ بنایا, جد الانبیاء بنایا,
और इतनी अहमियत दी इब्राहीम अलैहिस्सलाम की शख्सियत को कि वो हस्ती जो रहमतुल लिल आलमीन है, वो हस्ती जो रहमतुल लिल आलमीन है, उसने अपने लिए रहमत की दुआ सिखाई। तो ये सिखाया कि ये कहा करो कि अल्लाह मोहम्मद करीम पर और आले मोहम्मद पर वैसे रहमत कर जैसी रहमत तूने इब्राहीम और आले इब्राहीम पर की थी। वो कुछ अल्लाह ताला ने अता फरमाया। अल्लाह अकबर, अल्लाहु सल्लि अला मोहम्मद व अला आले मोहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आले इब्राहीम, और अल्लाहुम्म बारिक अला मोहम्मद व अला आले मोहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम। हवाला इब्राहीम अलैहिस्सलाम का है। तो कोई अहमक ही होगा ना जो इब्राहीम अलैहिस्सलाम से अपने आप को अलग करे, वगरना कोई शख्स इब्राहीम अलैहिस्सलाम के दीन से अपने आप को अलग नहीं कर सकता। इसलिए कि दुनियावी उखरवी अल्लाह ताला ने उनको ये एक इनाम अता फरमाया था। यहाँ से एक सवाल पैदा होता है जो बाज़ लोगों ने उसको उठाया है, वो अगरचे सवाल तो सरसरी सा है लेकिन मैं उसका जिक्र कर देता हूँ कि वइन्नहु फिल आखिरति लमिनस सालिहीन, कि इब्राहीम अलैहिस्सलाम आखिरत में साले लोगों में से होंगे। तो सूरह निसा में अल्लाह ताला ने फरमाया है कि वो मन युति अल्लाह व रसूल, जो अल्लाह और उसके रसूल की इताअत करे, उलाइका मअल लदीना अनअम अल्लाहु अलैहिम मिनन नबियीन वस्सिद्दीकीन वश्शुहदाई वस्सालिहीन। वहां पे सालिहीन की कैटेगरी तो नबियों के बहुत बाद आई है कि जो शख्स भी अल्लाह और उसके रसूल की इताअत करे वो क़यामत के दिन उन लोगों के साथ होगा जिन पर अल्लाह ने इनामात किए। और इनामात किन पे किए? मिनन नबियीना वस्सिद्दीकीना वश्शुहदाई वस्सालिहीन। नबी है, फिर सिद्दीक है, फिर शुहदा है, फिर सालेहीन है। तो यहां इब्राहीम अलैहिस्सलाम के बारे में फरमाया इन्नहु फिल आखिरत लमिनस सालिहीन, कि वो आखिरत में वो साले लोगों में से होंगे। तो इसका मतलब ये है कि ये जो कैटेगरीज बताई हैं ना, ये दर्जे हैं। सालेहीन का दर्जा अदना दर्जा है, उसके बाद शुहदा का दर्जा है, उसके बाद सिद्दीकीन का दर्जा है, उसके बाद अंबिया का दर्जा है। तो जो साले सालेहीन में होगा वो हो सकता है कि वो शुहदा में ना हो, हो सकता है वो सिद्दीकीन में ना हो, वो नबियों में ना हो, लेकिन जो नबी होगा ना वो सालेहीन में शामिल होगा, वो यहां भी शामिल है। बल्कि इब्राहीम अलैहिस्सलाम तो उन उलुल अज़्म अंबिया में हैं। पांच नबी ऐसे हैं जिनको नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी और कुरान ने भी उलुल अज़्म अंबिया कहा। उसकी वजह यह होती है कि जितना बड़ा मिशन होता है ना उतना बड़ा दर्जा अल्लाह ताला अता फरमाता है। उन उलुल अज़्म रसूलों में नूह अलैहिस्सलाम, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो जो कैटेगरी है उसमें भी इब्राहीम अलैहिस्सलाम उलुल अज़्म अंबिया में मौजूद हैं। लिहाजा आम नबियों से भी ऊपर हैं लेकिन सालहीन में शामिल हैं, क्योंकि सालहीन उन लोगों का गिरोह है जो कामयाब लोगों का गिरोह है। बताना ये मकसूद है कि इब्राहीम अलैहिस्सलाम कामयाब लोगों में हैं। अगर हम कामयाब लोगों में शामिल होना चाहते हैं तो इब्राहीम अलैहिस्सलाम की मिल्लत पे चलना पड़ेगा। इज क़ाल लहू रब्बुहु अस्लिम, अब डिस्टिंक्शन देखिए इब्राहीम अलैहिस्सलाम की, इम्तियाज देखिए। फरमाया अल्लाह ने कहा इज क़ाल लहू रब्बुहु, जब उनके रब ने उनसे कहा अस्लिम। अस्लिम का मतलब पता क्या होता है? अस्लिम का मतलब होता है अपने आप को सुपुर्द कर देना। अस्लम युस्लिम इस्लाम, इसीलिए इसके मुरादी माना हम ये भी लेते हैं मुती और फरमा बरदार बन जाना। अस्लिम, अपने आप को सुपुर्द करो। तो जवाब क्या होना चाहिए था? फरमाया क़ाल अस्लमतु लिरब्बिल आलमीन। इब्राहीम अलैहिस्सलाम का उस्वा, इब्राहीम अलैहिस्सलाम की मिल्लत इसलिए उस्वा बनी है कि वन पॉइंट एजेंडा है, एक नुक्ता है समझने का कि रब ने कहा अपने आप को सुपुर्द कर दे, उसने जरा तरद्दुद नहीं किया, उसने कहा असलम तो रब्बिल आलमीन, मैंने अपने आप को तमाम जहानों के रब के सुपुर्द कर दिया।
ये वही बात है ना, जब ज़िबा का ज़िबह इस्माईल का वाकया हुआ है, इस्माईल अलैहिस्सलाम को ज़िबा करने का वाकया, तो कुरान कहता है फलम्मा असलमा, ख्वाब देखा, ख्वाब देख के यही कहा था ना इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने अपने बेटे से, इन्नी अराफिल मनामी, ऐ बेटे मैंने ख्वाब में देखा है, अन्नी अज़बहुक, मैं तुझे ज़िबा कर रहा हूं, ख्वाब देखा है। तो कोई हमारे जैसा बेटा होता तो वो कहता है अब्बा जी ख्वाब ही है ना, छोड़ो परे, इस उम्र में इस तरह के ख्वाब आते होते हैं, 100 साल की उम्र हो गई, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि। लेकिन नबी का ख्वाब था। कुरान बताना ये चाहता है, छुरी फेरने वाला बाप, छुरी फिरवाने वाला बेटा, लेकिन जरा तरद्दुद नहीं किया, फलम्मा असलमा, दोनों तैयार हो गए, वो ज़िबा होने के लिए तैयार, वो ज़िबा करने के लिए तैयार, असलमा। जब अपना आप अल्लाह के सुपुर्द किया हुआ हो तो मरने और जीने में कोई खास फर्क तो कोई नहीं है, फिर ज़िबा होने में या ज़िबा करने में कोई तरद्दुद तो नहीं होता। अगर अपना आप अल्लाह के सुपुर्द किया हो तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने कहा था अस्लिम, क़ाल अस्लमतु लिरब्बिल आलमीन। यहां पे एक और नुक्ता है, बड़ा छोटा सा लेकिन बड़ा काबिल तवज्जो। अगर अल्लाह ने फरमाया इब्राहिम अलैहिस्सलाम से अस्लिम, अपना आप सुपुर्द कर, तो जवाब तो ये होना चाहिए था ना, असलम तो लख, ए अल्लाह तूने मुझे कहा अपना आप सुपुर्द कर, मैंने अपना आप तेरे सुपुर्द कर दिया, यही जवाब होना चाहिए, असलम तो लख होना चाहिए था कि मैंने तेरे सुपुर्द कर दिया, ये नहीं फरमाया असलम तो लख, फरमाया असलम तो लिरब्बिल आलमीन, मैं क्या और मेरी औकात क्या, तू तो वो हस्ती है कि सारा जहान तेरे सामने सर निगुं है, सारे जहानों ने अपना आप तेरे सुपुर्द किया हुआ है, तू तमाम जहानों का रब है, मैं अपना आप तेरे सुपुर्द करके मैं कोई एहसान नहीं कर रहा, मैं कोई कारनामा सर अंजाम नहीं दे रहा, तेरे तो तेरे आगे झुकने वाले तो दोनों जहान बल्कि सारे जहान, रब्बुल आलमीन जो तमाम जहानों का रब है उसके सामने मैं अदना वजूद भी अपने आप को सुपुर्द करता हूं। यह है इब्राहिम अलैहिस्सलाम का उस्वा, यह है वो 1 पॉइंट एजेंडा, यह है वो वाहिद नुक्ता कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम इब्राहिम अलैहिस्सलाम बन गए, कहां से निकले, ठहरे हुए मुआशरे में, बंद मुआशरा, शिर्क पर मुतमैन मुआशरा, लेकिन इब्राहिम अलैहिस्सलाम को जब आवाज आई असलम तो उन्होंने तरद्दुद नहीं किया, कौल असलम तो लिरब्बिल आलमीन, उन्होंने कहा मैं अपने रब तमाम जहानों के रब के सामने अपने आप को सुपुर्द कर। ये बताया जा रहा है किनको, यहूदियों को भी ईसाइयों को भी, कि तुम्हारी हट धर्मी तो बेमिसाल है, तुम तो अड़ जाने वाले हो, अल्लाह के हुक्म को कुछ समझते ही नहीं, और निस्बत जिसके साथ जोड़ते हो उसने क्या किया। मुशरिकीन मक्का को भी यही बात समझाई कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम का उस्वा देखो, कोई दलीलें नहीं देनी पड़ी, बस यही कहा था قال له ربه اسلم قال اسلمت لرب العالمين, ये इब्राहिम अलैहिस्सलाम का उस्वा। ووصّى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين, और इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने यह खुद तो कर लिया कि अल्लाह के सुपुर्द कर दिया, लेकिन यह इब्राहिम अलैहिस्सलाम का जाती फेल नहीं था। ववस्सा बिहा इब्राहिम बनी ही, तुम कहते हो हम इब्राहिम अलैहिस्सलाम की औलाद में से हैं, बनी इस्माइल हो या बनी इसराइल हो, तुम अगर इब्राहिम अलैहिस्सलाम के साथ नस्ली ताल्लुक भी रखते हो तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम यही वसीयत करके गए थे, ववस्सा बिहा इब्राहिम बनी ही, अपनी औलाद को इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने वसीयत भी यही की थी, और सिर्फ इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने नहीं की बल्कि फरमाया वा याकूब, ए यहूदियों जो तुम अपना ताल्लुक बनी इसराइल होने के नाम पर याकूब अलैहिस्सलाम के साथ जोड़ते हो, जो पोते थे हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के, फरमाया चाहे इब्राहिम हो चाहे याकूब हो अलैहिस्सलाम, दोनों ने अपनी औलाद को वसीयत भी यही की थी। क्या वसीयत की थी,
या बनिया इन्नल्लाह अस्तफा लकुमुद्दीन, ए मेरी औलाद, यही इब्राहिम कह गए, यही याकूब अलैहिस्सलाम कह गए कि ए औलाद, ए मेरे बेटो, बेशक अल्लाह ताला ने तुम्हारे लिए दीन चुन लिया है। कौन सा दीन चुन लिया? अब देख लें, वजाहत हो रही है मिल्लत इब्राहिम की। वहां फरमाया मिल्लत इब्राहिम, यहां फरमाया लकुमुद्दीन। मिल्लत अद्दीन, और क्या है दीन? आगे उसकी वजाहत होगी। क्या कहा था? फला तमूतुन्ना इल्ला वअंतुम मुस्लिमून, कि तुमने हरगिज नहीं मरना। यह वसीयत हो रही है, यह बताया जा रहा है अपनी औलाद को। इन्हें इब्राहिम अलैहिस्सलाम और इस्माइल अलैहिस्सलाम और याकूब अलैहिस्सलाम, वो खुद भी अल्लाह के फरमाबरदार थे, यही वसीयत करके गए कि तुम्हारे लिए अल्लाह ने ये दीन चुना है। और कौन सा दीन? वला तमूतुन्ना इल्ला वअंतुम मुस्लिमून, कि तुमने हरगिज नहीं मरना, मौत से पहले पहले मुसलमान बन के मरना। गोया वला तमूतुन्ना इल्ला वअंतुम मुस्लिमून, इस्लाम अद्दीन मिल्लत, इन तीनों लफ्जों को जोड़े तो कहानी समझ में आ गई कि तुम क्या रिश्ता अपना जोड़ते हो इब्राहिम अलैहिस्सलाम के साथ। इब्राहिम अलैहिस्सलाम के साथ रिश्ता सिर्फ उसका है जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लाएव दीन इस्लाम को मानता है। यह है रिश्ता इब्राहिम अलैहिस्सलाम के साथ। अल्लाह अकबर। और साथ ये नहीं कहा कि इब्राहिम ने नसीहत की थी, ये ना समझिए, वसीयत की थी। ये नहीं कहा कि उन्होंने उनको हुक्म दिया था, वसीयत की थी। इसलिए कि लफ्ज़ वसीयत के अंदर एक नफ्सियाती तासुर है कि जो जिस बाप की सारी जिंदगी कोई ना माने, जब वो वसीयत करने लगे ना तो सारे करीब करीब होकर बैठ जाते हैं कि चलो बाबा जाने लगा है, जो वसीयत करता है यही सुन लो। ये नफ्सियाती पहलू है वसीयत का। तो कुरान जो हर तरह से इंसान की शख्सियत को हिदायत की तरफ रागब करता है, इस नफ्सियाती नुक्ते को भी नहीं छोड़ा कि लोगों, ऐ यहूदियों और ईसाइयों, ऐ कुरैशियों, तुम अपने शिर्क पे रहो, तुम अपनी यहूदियत पे रहो, अपनी ईसाइयत पे रहो, लेकिन ये बात न भूलो कि इसका हुक्म इब्राहिम ने नहीं दिया था, न याकूब ने दिया था, ये तुमने खुद बनाई है। इब्राहिम और याकूब क्या वसीयत करके गए हैं? वो वसीयत करके गए हैं कि दीन इस्लाम अल्लाह ने तुम्हारे लिए बनाया। लिहाजा निस्बत अगर कोई है इब्राहिम अलैहिस्सलाम के साथ तो वो सिर्फ और सिर्फ नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। अब फरमाया अंकुन तुम शुहदा इद हज़र याकूब अल मौत, वही मैंने अर्ज किया वो नफ्सियाती पहलू उसका कि बताओ तो यहूदियों और ईसाइयों और कुरैशियों, याकूब अलैहिस्सलाम के साथ अपनी निस्बत करते हो बनी इसराइल, जब याकूब अलैहिस्सलाम को मौत आई थी तो तुम थे उस वक्त? इज हाजर याकूब अल मौत, जब याकूब अलैहिस्सलाम का वक्त वफात, वक्त विसाल आया, तुम में से कोई था? जब तुम नहीं थे तो अल्लाह के कुरान को सुनो, क्या हुआ उस वक्त? इज कौल अली बनी ही, याकूब अलैहिस्सलाम ने अपने बेटों से कहा था, बेटों को इकट्ठा कर लिया, बारह के बारह बेटों को, और उनको कहा मा ताबुदून मिन बादी, मेरे बाद किसकी पूजा करोगे, किसकी बंदगी करोगे? अब बात समझिएगा, पहले बात हुई मिल्लत इब्राहिम की, फिर बात हुई अद्दीन की, फिर बात हुई इस्लाम की। अब इस्लाम तो सारा है, कलमाए शहादत पढ़ने के बाद पूरे के पूरे दीन पर अमल करना, उदखुलू फिस्सिल में काफा, वो दीन तो पूरा था लेकिन उसकी तफसील यहां बयान नहीं की, बुनियादी नुक्ता बयान कर दिया जिसके किर्द पूरा दीन इस्लाम घूमता है। फरमाया क्या इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने पूछा था, याकूब अलैहिस्सलाम ने पूछा था अपने बच्चों से कि मा ताबुदून मिन बादी, बताओ मेरे बाद किसकी बंदगी करोगे? नतीजा क्या निकला? नतीजा निकला मिल्लत इब्राहिम दीन है, दीन दीन इस्लाम है,
और दीन इस्लाम अल्लाह की बंदगी का नाम है। माताबुदून मिन बादी, बुनियादी नुक्ता, किसकी बंदगी करोगे? कालू नाबुदु इलाह का व इलाह आबाई का इब्राहिम व इस्माइल व इसहाक। तो इस याकूब अलैहिस्सलाम की सारी औलाद ने यह अहद किया था कि हम उस अल्लाह की बंदगी करेंगे जो तेरा भी इलाह है और तेरे बाप दादा का भी इलाह है, इब्राहिम का भी इलाह है, इस्माइल का भी है, इसहाक का भी है। इलाहम वाहिदा, वो अकेला इलाह, एक ही है सबका, कोई किसी का मुख्तलिफ नहीं है, वो एक अल्लाह है, उसी की बंदगी हम सब करेंगे। ये वादा किया था किसने? बनी इसराइल ने, याकूब अलैहिस्सलाम की औलाद ने। लिहाजा गैरत दिलाई जा रही है यहूदियों को कि यहूदियों, तुम जिसकी निस्बत करते हो जिसकी तरफ, उसका दीन तो ये है। उन्होंने तो इस बंदगी का वादा किया था, अल्लाह अकबर। और वही साथ वादा पता क्या किया था? वनहनु लहू मुस्लिमून। इब्राहिम याकूब अलैहिस्सलाम के बेटों ने ही कहा था हम सारे मुसलमान हैं। वनहनु लहू मुस्लिमून, उस एक अल्लाह के हमने अपने आप को सुपुर्द किया हुआ है। वनहनु लहू मुस्लिमून, ये वो पूरी तफसील बता दी कि मिल्लत इब्राहिम ये है, वही अल्लाह का दीन है, उसी का नाम इस्लाम है, उसी का बुनियादी नुक्ता अल्लाह की बंदगी है। वही अल्लाह जो मोहम्मद करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का भी रब है, वो जो इब्राहिम का भी इलाह है, जो याकूब का भी इलाह है अलैहिस्सलाम, जो इस्माइल अलैहिस्सलाम का इलाह है, इसहाक अलैहिस्सलाम का इलाह है। बस इतने नबियों का इशारा किया है, बड़े बड़े नबियों का, गोया आदम अलैहिस्सलाम से लेकर हर नबी का वो एक इलाह है, इलाह वाहिदा, उसके अलावा तो इलाह कोई है ही नहीं। वनहनु लहू मुस्लिमून, ये है वो दीन, ये है वो मिल्लत इब्राहिमी। अगर इस पर कायम हो तो समझो कि तुम मिल्लत इब्राहिमी पर हो। फिर फरमाया, अब सुन लीजिए ये वजाहत करके ना, फरमाया तिल्क उम्मतुन कद खलत लहा मा कसबत वलकुम मा कसबतुम वला तुसालून अम्मा कानू यअमलून। तारीख पर नाज ना करो, अल्लाह अकबर। तर्जमा पहले सुन लीजिए, तिल्क उम्मतुन, ये सारे नबी गुजर गए, इब्राहिम अलैहिस्सलाम गए, इसहाक अलैहिस्सलाम, इस्माइल अलैहिस्सलाम, याकूब अलैहिस्सलाम सब चले गए। तिल्क उम्मतुन कद खलत, वो तुम्हारे आबा भी थे ना, तुम्हारे बड़े भी थे, तुम्हारे बाप भी थे, तुम्हारे अजदाद भी थे, तो भी वो सारे इस दुनिया से जा चुके। लहा मा कसबत, जो कुछ उन्होंने किया है वो अपने आमाल अपने साथ ले गए। अल्लाह अकबर। और तुम वाला कुम मा कसब, तुम उनके आमाल उनके साथ गए, तुम्हारे आमाल तुम्हारे साथ। क्या मतलब? वला तो सालून अम्मा का नियामलून, उनका उसवा क्या था उसके बारे में आपसे नहीं पूछा जाएगा। आप अपने आमाल की फिक्र करो, उनके आमाल की फिक्र ना करो। उन्होंने जो किया वो उनके साथ चला गया। तुम अगर उनकी सत तरफ निस्बत करके ये समझो कि तुम किसी फजीलत के मरतबे पर फायज हो गए हो तो ये तुम्हारी खाम ख्याली है। फजीलत निस्बत से नहीं होती, फजीलत अमल से होती है। मुस्लिम शरीफ की हदीस है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मन बत्ता बिही अमलहु लम युस्रिअ बिही नसबहु, जिसका अमल उसको पीछे कर देना उसका नसब उसको आगे नहीं कर सकता। अल्लाह अकबर। अमल पीछे कर दे। नूह अलैहिस्सलाम का बेटा यही कहा था ना कि तुम क्या निस्बत दे रहे हो कि हम इब्राहिम की औलाद हैं अलैहिस्सलाम की, कौन सी भी नस्ल होगी अगर है भी तो नूह अलैहिस्सलाम का डायरेक्ट बेटा वो अगर बेटा नहीं है किस बुनियाद पर? इन्नहु अमलुन गैरु सालेह, अमल मन बत्ता बिही अमलहु लम युस्रे बिही नसबहु, जिसका अमल उसको पीछे कर दे उसका नसब उसको आगे नहीं कर सकता। अल्लाह अकबर। लिहाजा ये असल में यहूदियों को बताया
عیسائیوں کو بتایا، مشرکین کو بتایا کہ تلک امتم قد خلت لہا ما کسبت ولکم ما کسبتم ولا تسألون عما کانوا یعملون، کہ تم سے پوچھا نہیں جائے گا قیامت کے دن کہ ان کے اعمال کیا تھے، تم اپنے اعمال کی فکر کرو. گویا آخرت کی فکر دلا کر پوری بات کا خلاصہ بیان کرنے کی اللہ کریم نے ان کو سمجھانے کی کوشش کی ہے کہ آخرت میں اسی کی جواب دہی ہوگی. نحن لہ مسلمون، کہہ دیا تھا تمہارے بڑوں نے، تمہارے بڑوں نے دین کی بات سکھا دی تھی، اب تمہیں قیامت کے دن یہ بتانا پڑے گا کہ تمہارا ان کے ساتھ کیا واسطہ تھا. اگر یہ عمل کا واسطہ ہے تو پھر اس کا مطلب ہے واسطہ ہے. مومن اقبال کا شعر پچھلے درس میں بھی عرض کیا تھا کہ باپ کا سبق اگر بیٹے کو نازبر ہو تو پھر پسر قابل میراث پدر کیوں کر ہو. اگر باپ والے مشن پہ نہیں ہیں تو وہ اولاد ہو ہی نہیں سکتی. لیکن یہ جو آیت ہے یہ بہت ہی اہم آیت ہے، اور یہ دو دفعہ اللہ کریم نے اس کو دہرایا ہے. یہ آیت نمبر 134 ہے، آگے آیت نمبر 141 اس سپارے کی سب سے آخری آیت ہے، وہ بھی یہی ہے. یہاں سے ایک اور نقطہ نکلتا ہے جس کی تفصیل انشاءاللہ اللہ کے فضل اور اللہ کی رحمت سے اور اللہ کی توفیق سے اگلے درس میں میں بیان کروں گا. اور وہ نقطہ یہ ہے کہ اللہ کریم نے ان دو آیات سے ہمیں تاریخ کے مطالعے کا طریقہ بتایا کہ جب بھی تاریخ کا مطالعہ کرنا ہو، تاریخ اچھی ہو یا بری، اس کے لیے بنیادی نقطہ یہی ہے کہ تلک امت قد خلت لہا ما کسبت ولکم ما کسبتم ولا تسألون عما کانوا یعملون. تاریخ کے مطالعے کے لیے اگر یہ آیت بطور سٹینڈرڈ کے مشعل راہ کے سامنے رکھ لی جائے تو وہ تاریخ کی ساری الجھنیں دور ہو جاتی ہیں جن الجھنوں کے اندر آج امت مسلمہ بھی مبتلا ہے. اس کی تفصیل انشاءاللہ جاننے کی کوشش کریں گے. اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو اپنا قرآن، اپنا کلام اور اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کا اسوہ سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.